हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माय चैनल। आपण मैंने समस्ते केमती अच्छी आशा करुँची समस्ते भल थे। मुझे गोटे काढ़ार रेसिपी शेयर करी थंडा कफ गला दरज काढ़ार रेसिपी से मुझे जाइए अदा तुलसी पत्र तेजपत्र लवंग गुजराती गोलमरीच डालचीन मुझे डालचीन गुंड मो पाखे नहीं जाइए। प्रथम लवंग गुजराती गोलमरीच को आम गुंड करनबा अदा को भी छेचिदबा। एबे मु गोटे जगार पानी नहीं गली एबे आपको सब लवंग गुजराती गोलमरीच ताकू सब छेची नहीं गली कड़े पानी रे तेजपत्र पकईदबा। तापर छेचिक रखा मसला को पकईदबा अदा को छेचिक पकईदबा। मो जो रखी डालचीनी गुंड मो पाखे थिला से मो पकई दउची डालचीनी गुंड। आपण गोटा डालचीनी थिले ताको गुंड करके भी पकई पारिबे। आ तुलसी पत्र अल्प टिके चा पत्ती अल्प पकेबे आ टिके चीनी पकईकी आकु आमे भल भाव में फुटई दबा। 10 ରୁ 15 मिनट जाए आम आपको भल भाव में फुटई दबा। फुटई देले से माने भल कि फुटी फुटी बढ़िया भाव में काढ़ाटा रेडी हो। देखो मोर पूरा भल भाव में फुटी गलानी। अबे आपको आम कप्रे ओजाड़ी दबा छानकी नबा। एबे एथरे मु फाळे लेंबू रखली ताको चिपुड़ दबा। चिपुड़ी की गोटे चामच ताको भल भाव में मिक्स कर दबा। हेगला मोर काढ़ा रेडी इम्यूनिटी बूस्टर थंडा कफ गला दरज बढ़िया परफेक्ट काढ़ा एटा एमती बनी कि ठंडा हेले पियंतु आ बहुत बढ़िया लगे आ रिलैक्स टिके फील हम। आ काढ़ार रेसिपीटी जदि आपको भल लगी था लाइक कमेंट सब्सक्राइब करा को जमा भूलिबेनी। एमती काढ़ा बनी कि निश्चित भाव में पियंतु बहुत टेस्टी लगे। रही जय जगन्नाथ जय मां।